बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जब मुर्गी अंडा देती है तो अंडा देने के बाद जो है वो कड़कड़ाक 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 की आवाज़ निकालती है। तो कभी आपने या हमने सोचा है कि ये कड़कड़ाक कड़कड़ाक और ये जो शोर मचाती रहती है तकरीबन 10 मिनट, 5 से 10 मिनट लगातार जो शोर मचाती रहती है, इसके पीछे क्या रीज़न हो सकता है? तो अगर आपको नहीं पता तो चलो मैं आपको बताता हूँ जी इसके पीछे क्या रीज़न हो सकता है। तो इसके पीछे 2-4 बातें हैं, वही बातें मैं आपको साथ शेयर करता हूँ। जब मुर्गी शोर बताती है तो इस शोर को एक स्पेसिफिक नाम दिया गया है, इसे कहते हैं एग सॉन्ग। इस शोर को जो कड़कड़ाहट कर रही है इसको एग सॉन्ग कहते हैं। ये एग सॉन्ग क्यों मुर्गी जो है वो बचाती है, उसके पीछे एक जो रीज़न बताते हैं कि ये जो है अपने बाकी जो फ्लाक के साथी मुर्गे और मुर्गियाँ उनको बता रही होती है कि जी मैंने अंडा दे दिया है और अब मैं यहाँ पे रहूँ, आप लोग आ जाओ मेरी आवाज़ सुनकर, आप जहाँ भी हो। एक तो ये इसके पीछे रीज़न है। दूसरा रीज़न इसके पीछे ये है कि ये दुनिया को कड़ा करके बताती है कि जी मैंने अंडा दे दिया है। ये इसकी एक प्राउडनेस होती है, एक इसकी प्राउडी फीलिंग होती है, एक मगरूराना इसकी फीलिंग होती है कि जी मैंने अंडा दे दिया है जी, और मैं जी अब जो है मुझे आवाज़ निकालना मेरे लिए अब ज़रूरी बन गया है। दूसरी रीज़न इसके पीछे ये है। तीसरी रीज़न जो इसके पीछे है जी, ये कहते हैं कि ये एक किस्म का जो है एक हार्मोनल और फिज़िकल जो है ये एक्सरसाइज़ है। जब ये मुर्गी अंडा दे लेती है तो ये अपने आप को एक स्ट्रेस से रिलीव करने के लिए ये कड़कड़ाहट की आवाज़ें निकालती है। तो तीसरा रीज़न इसके पीछे ये बताते हैं। चौथा रीज़न इसके पीछे ये बताते हैं कि जब मुर्गी अंडा दे लेती है तो ये अपने केयर टेकर या मालिक को बता रही होती है कि जी मैंने अंडा दे लिया है, अब आप अंडा उठा लें वरना कोई अंडा जो है कोई परिंदा या जानवर अंडा आपका खा जाएगा जी। तो ये एक जो एग सॉन्ग है ये एक मालिक को बेसिकली उसको एक सिग्नल होता है कि भाई अपना अंडा उठा लो। और चौथी रीज़न ये है, और पांचवी रीज़न ये है हो सकती है कि जो जंगली मुर्गियां होती हैं उसका मकसद कड़कड़ाहट कड़कड़ाहट या एग सॉन्ग का ये मकसद होता है कि भाई कोई शिकारी जो है मेरे अंडे को खा ना जाए, उसको ये ना पता चल जाए कि मैंने यहाँ पर अंडा दिया है। तो वो दूसरी साइड पे जाकर, आपने देखा होगा जब अंडा मुर्गी देती है तो वो दूसरी साइड पे चली जाती है, वो उसी साइड पे नहीं खड़े थे, थोड़ा सा दूर चली जाती है। तो वो कड़कड़ाहट जो निकाल रही होती है तो बेसिकली शिकारी को मुनहरफ कर रही होती है, उसे जो है डिस्ट्रैक्ट कर रही होती है कि भाई अंडा इधर मैंने नहीं दिया तो आप लिहाजा जो है उधर ना जाएं, मैं इधर बोल रही हूँ तो इधर आएँ, इधर जो है आपने जो बात करनी है मुझसे कर लें। तो ये चंद एक रीज़न है इसके पीछे कि अंडा जो है मुर्गी देती है तो कड़कड़ाहट की आवाज़ें क्यों निकालती है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट दिलचस्प वीडियो के साथ, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।